पाकशाला हिंदी में आपका स्वागत है। आज हम बना रहे हैं आंवले की बहुत ही हेल्दी और टेस्टी रेसिपी। इससे आपकी इम्यूनिटी बढ़ेगी, आपके बाल और स्किन दोनों हेल्दी और सुंदर रहेंगे। आज हम इसे एकदम अलग तरीके से बनाएंगे। ये मैंने आधा किलो आंवला लिया है। आंवला खरीदते समय ध्यान रखें कि आंवला साफ़ होना चाहिए और फ्रेश हो। आंवले के ऊपर किसी भी तरह के दाग धब्बे नहीं होने चाहिए, कटे हुए के निशान नहीं होने चाहिए। यदि आंवले के ऊपर किसी भी तरह के निशान हैं तो आंवला बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है, ज़्यादा दिन नहीं चलता। सबसे पहले हम आंवले को पानी से धोकर साफ़ करेंगे। आंवले के अंदर बहुत अच्छी मात्रा में विटामिन सी होता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो हमें अनेक तरह की बीमारियों से बचाते हैं, अनेक तरह के इन्फेक्शन से बचाते हैं। आंवला हमारे बालों के लिए और स्किन के लिए भी बहुत अच्छा होता है। आंवला खाने से हमारी बीमारियों से लड़ने की शक्ति बढ़ती है। आंवले के इतने सारे फायदे हैं कि इसे आयुर्वेद में अमृत फल कहा गया है, इसलिए आंवला रोज खाना चाहिए। आंवले को मैंने पानी से 2 से 3 बार धो लिया है। अब इसे साफ सूखे कपड़े से अच्छी तरह से पोंछ लेंगे, जिससे आंवले पूरी तरह से साफ हो जाएं और इसके ऊपर जो पानी लगा हुआ है वो भी सूख जाए। हमने सभी आंवलों को साफ करके तैयार कर लिया है। अब इन्हें हम ग्रेट करेंगे। आंवला कसने के लिए ये मैंने ग्रेटर लिया है। इसके मोटे वाले भाग से आंवला कसेंगे, क्योंकि हमें आंवले के मोटे मोटे लच्छे चाहिए। यदि हम आंवले को बारीक कसेंगे तो आंवला गलने के बाद मैश हो सकता है, इसलिए हम इसे मोटा मोटा कसेंगे। आंवला कसने के बाद जो गुठली बचती है उसे हम अलग निकाल देंगे। हमने आंवला कसकर तैयार कर लिया है और ये देखिए इसके मोटे मोटे लच्छे तैयार हुए हैं। आंवला कसने के बाद जो इसकी गुठलियाँ बची हुई हैं, इसके ऊपर भी थोड़ा थोड़ा आंवला लगा है, तो आप इसे फेंकिएगा मत। इसे आप थोड़े से पानी में उबाल सकते हैं। उबालने के बाद इसकी गुठली अलग हो जाती है और इसका गुदा अलग हो जाएगा। इसे आप चटनी बनाने में यूज कर सकते हैं, या फिर आप आंवले का पानी पी सकते हैं नमक और काली मिर्च मिलाकर। यदि आप बालों में मेहंदी लगाते हैं तो आंवले के पानी को मेहंदी में मिक्स कर सकते हैं, फिर मेहंदी लगाएं, बहुत अच्छा रिजल्ट आता है। ये मैंने लौंग ली है 4 से 5। लौंग भी हमें इन्फेक्शन से बचाती है और कफ कोल्ड में बहुत हेल्प करती हैं। काली मिर्च ली हैं 8 से 10। काली मिर्च का जो टेस्ट है इसमें बहुत अच्छा आता है और काली मिर्च भी एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होती है और हमें अनेक तरह के इन्फेक्शन से बचाती है। ये मैंने खरबूजे के बीज लिए हैं 2 चम्मच। खरबूजे के बीज का टेस्ट इसमें बहुत अच्छा आता है। यदि आपके पास खरबूजे के बीज ना हो तो आप इसमें काजू के टुकड़े भी डाल सकते हो। काजू का टेस्ट भी इसमें बहुत अच्छा आता है। आंवले में हम चीनी की जगह गुड़ डालेंगे। गुड़ आयरन से भरपूर होता है और डाइजेशन में भी हेल्प करता है। गुड़ को मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है, इससे चाशनी बनाने में आसानी होगी। गुड़ मैंने उतना ही लिया है जितना आंवला लिया है, बराबर मात्रा में गुड़ लेना है। सबसे पहले हम खरबूजे के बीज को रोस्ट करेंगे। गैस की फ्लेम कम रहेगी। खरबूजे के बीज बहुत जल्दी भूनकर तैयार हो जाते हैं। इन्हें ज़्यादा नहीं भूनना है, इतना ही भूनना है कि बीज चटकने लगे और इसकी नमी खत्म हो जाए। यदि खरबूजे के बीज में नमी होगी तो हमारा जो आंवला है वो बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगा, ज़्यादा दिन नहीं चलेगा। खरबूजे के बीज चटकने लगे हैं और फूल चुके हैं, इन्हें हम उतार लेंगे। अब एक पैन में डालेंगे कटा हुआ गुड़। इसमें डालेंगे आधा गिलास पानी। गैस की फ्लेम कम रखेंगे और इसे चलाते हुए पकाएंगे। हमारा गुड़ पिघल चुका है, इसे हम हल्के हाथ से दबाते हुए चलाएंगे, जिससे यदि कोई गुड़ की डली बची हो वो भी पिघल जाए। गुड़ की चाशनी बनकर तैयार है। अब इसे एक छन्नी से छान लेंगे। जब भी आप गुड़ की चाशनी बनाएं तो इसे छानना ना भूलें। कई बार गुड़ में छोटे छोटे कंकड़ और तिनके होते हैं जो छानने से निकल जाते हैं,
इसीलिए चाशनी को छानना बहुत ज़रूरी है। अब इसमें हम कसा हुआ आंवला डाल देंगे। गैस की फ्लेम ऑन कर देंगे। इसे हम लो टू मीडियम हीट पर पकाएंगे। इसे बीच बीच में चलाते रहेंगे। आंवला पकने लगा है। इसे हम बीच बीच में चलाएंगे। अब हम इसे 5 से 10 मिनट के लिए ढककर पकाएंगे, जिससे आंवला अंदर तक गल जाए, कच्चा ना रहे। इसे हम बीच बीच में खोलकर चलाते रहेंगे, जिससे आंवला तली में ना लगे। अब इसमें मिलाएंगे स्वाद के अनुसार नमक और आधा छोटा चम्मच काला नमक। अब इसमें डालेंगे 1 छोटा चम्मच सौंठ, सूखे हुए अदरक का पाउडर। ये हमने काली मिर्च और लौंग को कूटकर बारीक कर लिया है, इसे भी डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। यदि आप तीखा पसंद करते हैं तो आप इसमें आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर भी मिला सकते हो। आंवला पकाते हुए लगभग 10 मिनट हो चुके हैं और चाशनी भी सूखने लगी है। इस समय गैस की फ्लेम कम कर देंगे। इसे ढककर कुछ देर और पकाएंगे। खोलकर देख लेते हैं। आंवला लगभग गल चुका है और चाशनी भी गाढ़ी हो चुकी है। इस समय इसमें डालेंगे 1/4 चम्मच हरी इलायची का पाउडर। हरी इलायची का फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा आता है। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। हमारा आंवला बना या नहीं, इसे चेक कर लेते हैं। थोड़ी सी चाशनी उंगली पर लगाकर देखते हैं। ये अंगूठे के साथ दबाने पर चिपक रही है और शहद की तरह गाढ़ी है। हमारा आंवला बनकर तैयार होने वाला है। अब इसमें डालेंगे भुने हुए खरबूजे के बीज। इसे एक बार और मिक्स कर लेंगे। इसे थोड़ा जूसी रखना है, सुखाना नहीं है। ये रखने के बाद गाढ़ा हो जाता है और सूखने लगता है। इसका कलर भी डार्क होने लगता है। हमें इसे इतना ही पकाना है। अब गैस की फ्लेम बंद कर देंगे। आप इसे आंवले का लच्छा मुरब्बा भी बोल सकते हो, इसे आंवले का छुंदा बोल सकते हो। ये आंवला बहुत ही टेस्टी होता है और बहुत हेल्दी भी है। ये बहुत अच्छा इम्यूनिटी बूस्टर है। आंवला बनाने के बाद इसे ठंडा कर लें। जैसे ही ये ठंडा हो जाए, इसे कांच के साफ सूखे कंटेनर में भरकर स्टोर करें। इसका ढक्कन एयर टाइट होना चाहिए। यदि आप इस तरह से स्टोर करेंगे तो ये आंवला सालों चलता है, खराब नहीं होता। इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। आपको ये आंवले का वीडियो कैसा लगा, कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं आपसे फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ।